अनबिलीवेबल स्टॉल. आई थिंक आई बीन हियर बिफोर इन जयपुर. हमने लॉन्च किया था एक वन ऑफ द बिगेस्ट स्टोर्स है. आई थिंक इट्स अमेजिंग. इट्स लवली कॉन्सेप्ट. बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है. एंड आई कांट गेट इन टू मेनी डिटेल्स बट आई एब्सोल्युटली लव इट. आई एम वेयरिंग दिस इज पार्ट ऑफ द कलेक्शन एज वेल एंड आई एम वेरी एक्साइटेड. सो यू नेक्स्ट We would like to thank Rihanna for associating herself with Reliance Trends. She personifies a lot of what the brand stands for, and doesn't she look very nice in this Trends outfit? Thank you very much. मैं एक्चुअली एक्साइटेड नहीं होती हूँ फैशन शो कभी होता है बिकॉज इट्स वेरी नॉट टैकिंग बट आई हैव अ लवली आउटफिट दैट आई एम वेयरिंग एंड आई ऑलवेज क्रॉस माय फिंगर्स एंड प्रे आई डोंट फॉल डाउन व्हेन आई एम वॉकिंग ऑन द रैंप एंड आई थिंक आई डू अ गुड जॉब. श्योर. रियाना, व्हाट इज योर स्टाइल पोर्शन? वेरी सिंपल, वेरी मिनिमलिस्टिक. आई लाइक जस्ट एक्सेसराइजिंग लाइक विद वन बिग पीस एंड आई लाइक द आउटफिट टू रियली से मोर देन द ज्वेलरी एंड स्टफ. सो आई लाइक इट्स कंफर्टेबल मेनली. सो लाइक यू कैन सी आई एम इन स्नीकर्स. Very comfortable. So if the crowd gets a little unruly, I can run away as well. And yeah. Summer has already started. Yes. What's the summer trend of summer fashion here? Chopping your hair off. My hair was this long. I've chopped it off. But it can suit you. Thank you. No, actually, बहुत brand conscious नहीं हूँ. I think what matters is the quality of the product. If you get it from the store, if you get it on the road, as long as it's a good quality product. And I think what's lovely with Reliance Trends is that they have amazing quality at very affordable prices. So for me, this is like a very much a go-to brand. It's something that I would wear on any given day. So yeah. Oh, actor and actress. I think Sonam's unbelievable when it comes to fashion. I could never do what she does. I don't know how she carries off half the things she does. With the men, I'm very picky with men. I'll have to think about that. We'll give you time to think about it now. Now, I can't think about. No one's coming up at the top of my head. Every one of those guys has a different sense of. With men, I'm very particular. I like men to be very a little old-fashioned. So I like it to be very simple. I think Farhan always dresses very well, and I can't think of anybody right now. Okay, if you have to pick up one star from the store. Someone, what will that stuff be and to whom? Ow! Where are you from? You're asking me very bad questions. Yeah, I'm getting into trouble. Kahan se? From the last. See, you would have come up with all these questions. Well, it's my sister's birthday, so I'm thinking of buying her about 30 plus gifts to surprise her. So, yeah. See, safe answer. Safe answer. हाँ जी. या अच्छा, हैप्पी एंडिंग से मेरा हैप्पी एंडिंग नहीं हुआ है. सो डोंट वरी, एंडिंग नहीं हुआ है. आई एम स्टिल कमिंग बैक. आई हैव अ फिल्म कमिंग अप इन ऑगस्ट रुस्तम विद अक्षय. सो दैट्स ऑगस्ट 12th. सो इट्स क्रॉस्ड. वेरी वेरी अमेजिंग फिल्म, वेरी इंटेंस फिल्म, एंड आई एम एक्साइटेड. लास्ट क्वेश्चन. थैंक यू. फैशन फॉर मी, जो कॉन्फिडेंस के साथ पहन लिया वही फैशन है, उसको कैरी कर लिया वो स्टाइल है. जैसे कि आपको मेरी ये लाल कलर की. Yeah, I check the shop, nice clothes, and you know, it's cheap, nice for even, you know, otherwise only rich people can buy clothes. Now poor people also can buy nice clothes, wear nice clothes. That's very nice things. I'm happy. भाई बॉम्बे की समर में तो आप एक सैंडो पहनो और एक चड्डी पहन के निकल जाओ. अगर आप ऑफिस में काम नहीं करते तो, और हमारी तरह एक्टर हो तो फिर आप तो ऐसे सूट पहन के आपको गर्मी में भी जाना ही पड़ता है. बट आई विल गिव यू एडवाइस दैट यू नो कीप अ वाइट टी शर्ट लाइट एंड यू नो नॉर्मल जीन्स और कॉटन जीन्स आराम से. अगर कहीं नहीं जा रहे हो तो बरमुंडा पहन लो, कोई टेंशन नहीं है. बॉम्बे में सब माफ है. बॉलीवुड का सबसे स्टाइलिश एक्टर मुझे लगता है
मेरे हिसाब से आई लाइक शाहरुख खान, ऋतिक रोशन, एजाज खान एंड अभी अभी नया मुझे वरुण भी अच्छा लगता है। एक्ट्रेस तो मुझे सभी अच्छी लगती है, आई लाइक ऑल एक्ट्रेस सिवाय उनको छोड़ के, क्या नाम है उनका, गौहर खान जी। इंडस्ट्री में किसी को गिफ्ट करना है तो एक अच्छी टी शर्ट देखी पिंक कलर की, भाई को गिफ्ट करूँगा। भाई कैन कैरी दैट टी शर्ट, यू नो बहुत कम लोग पिंक टी शर्ट कैरी कर पाते। ऋतिक रोशन, सलमान खान, दिस टू पीपल कैन कैरी दिस टी शर्ट। बहुत अच्छी टी शर्ट थी और मैंने बहुत देखा, चीप भी थी तो, बट दिस इज नॉट कॉम्पिटिशन विद बींग ह्यूमन, नथिंग टू डू विद बींग ह्यूमन। आई लव बींग ह्यूमन, आई एम ऑल्सो ह्यूमन। सी क्या हो रहा है यहाँ पे, लोग मुझे अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, प्रॉब्लम ये है। अभी आई एम डूइंग साउथ नो, आई हैव डन लाइक 18 फिल्म्स, ऑल बिग डायरेक्टर्स। अब यहाँ पे घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या, इसलिए आई डू गुड से। आई हैव डन वन फिल्म कॉल लव डे, आई हैव डन कॉल झोल कंपनी पब्लिक लिमिटेड, नाइस फिल्म्स, स्मॉल फिल्म, गुड फिल्म, जिससे तुम्हारा घर भी चले और फिल्म भी अच्छी हो। आई डोंट डू फिल्म फॉर ओनली मनी, यू नो, दैट्स व्हाई आई एम डूइंग साउथ। आई एम हैप्पी, यहाँ पे मुझे अच्छे रोल करने हैं। आई एम वेटिंग, पीपल नो दैट आई एम अ गुड एक्टर, मेरे लिए वो काफ़ी है, उस पर मैं पॉलिश कर रहा हूँ। आई एम डूइंग माई हार्डवर्क, जितना कर सकूँ वो कर रहा हूँ। बाकी मुझे पता है कहीं ना कहीं कोई डायरेक्टर मेरे लिए एक रोल लेके बैठा हुआ है और वह बहुत जल्दी मेरे पास आने वाला है, एंड आई एम वेटिंग इंशाअल्लाह ताला। थैंक यू सो मच, थैंक यू। बहुत कमाल की बात है, फैशन से ही हम हैं, फैशन ही सब कुछ है। और हम लोग भी चाहे कितना ही बड़ा आर्टिस्ट हो, जब तक वो फैशन नहीं करता है तो लोगों की नज़रों में नहीं आता है। तो फैशन बहुत कुछ रखता है यार, और ख़ास वो ऐसे आजकल गर्मी का टाइम है तो मैं मानता हूँ ज़्यादातर सूट, या जैसे कि मैं इंडू वेस्टर्न मोस्टली परफॉर्मेंस के टाइम पे इंडू वेस्टर्न पहनता हूँ, पर आज ये जो रिलायंस का ये जो ओपन हुआ है, यहाँ पर बहुत कमाल कमाल टी शर्ट हैं, बहुत कमाल जींस हैं। देखिए मैंने अभी अभी टी शर्ट ली है वहीं से और पहन भी ली है। कुछ ऐसा इशू हो गया था, जो शर्ट मैंने पहनी थी कुछ वो कोल्डिंग लेके जा रहा था, मेरे ऊपर गिर दिया उसने, तो मैंने तुरंत फिर वहीं से टी शर्ट लिया ये और पहन लिया है। तो बहुत अच्छा स्टॉक है अंदर, बहुत कमाल स्टॉक है, बहुत अच्छा एटमॉस्फियर है, बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत मज़ा आ रहा था। मुझे दे दो मैं तो तैयार हूँ गिफ्ट के लिए, वी आर ऑलवेज रेडी। आप लोग देने वाले होने चाहिए, हम लेने के लिए तैयार हैं। मेरा अभी रिसेंटली एक सॉन्ग काफ़ी बड़ा हिट हुआ है फ्रॉम द मूवी बाजीराव मस्तानी, आप लोगों ने सुना ही है ना, तो वही मैं दो लाइन गाना चाहूँगा आप लोगों के लिए। तू मस्तानी है, तू दीवानी है, पाकीज़ा हस्ती है तेरी, तू नूरानी है, सब नूर नूर सा बिखरा है, एक तू ही ख्यालों में उतरा है, बस झूम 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 जाता है दिल, तू मस्तानी है, नजर जो तेरी लागे मैं दीवानी हो गई। अभी शुरुआत हो रही है, सब धीरे धीरे हो रहा है, टचवुड। लास्ट ईयर भी मेरे दो सॉन्ग नॉमिनेशन में हर अवार्ड में आए थे, जश्नेश का फ्रॉम द मूवी गुंडे, और इस साल बाजीराव के लिए मुझे नॉमिनेशन मिले हैं, जिसमें एक अवार्ड भी मिला है, मिर्ची म्यूज़िक अवार्ड्स। और अभी नेक्स्ट 6 अप्रैल को जीमा अवार्ड है, जो कि म्यूज़िक के दोनों ये बहुत बड़े अवार्ड हैं, तो देखिए इसमें भी नॉमिनेशन आए हैं, मेरे दो नॉमिनेशन हैं। लास्ट ईयर का जो मेरा नॉमिनेशन था वो जश्नेश का था, तो मैं वो भी दो लाइन सुना देता हूँ आपको।
जश्न-ए-शिका दौर इश्क का एक जश्न है लेकिन अपना अलग टशन है। हूँ मैं जुल्गी एक अगन है बहक दिखलाएगा ये तेवर। चाहत के दर पे दिल का धरना है ना मर के जीना जी के मरना है। तूफा के हमदम अंगारे हैं हम धड़कन में थोड़ा सा बारूद है ख्वाहिश का। जश्न इश्क का जश्न इश्क का जश्न इश्क का जश्न इश्क का। थैंक यू। डेफिनेटली डेफिनेटली मैं ऑलवेज तैयार हूँ और अभी मेरे बहुत सारे अपकमिंग ऊपर वाले ने कहा बहुत सारे सॉन्ग आ रहे हैं और बहुत साल की बड़ी बड़ी मूवीज़ हैं। ऊपर वाला करे आ जाए तो डेफिनेटली विल रॉक दिस ईयर इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच। हैप्पी होली जितने भी लोग देख रहे हैं और जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं उन सबको मेरी तरफ से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच। जल्दी लो।